Our aim may be as high as the endless sky, but we should have the resolve in our minds to walk ahead hand in hand, and victory shall be ours. It's these notable lines of the iconic former Prime Minister Atal Bihari Vajpayee, which perhaps history writers will always make a mention of when it comes to building a narrative about the Vajpayee legacy. The man who challenged death in his poetry during the zenith of his political career today perhaps is watching the entire world from the heavens, peeping from the galaxy of stars as he's one among them. He's left the world, but his soul will never die. In our continuing coverage on Rajya Sabha TV, on the last journey of Atal Bihari Vajpayee, we've tried to explore all the tenets of Vajpayee phenomena, but it's time now to look at the Vajpayee legacy from a larger perspective and what next for the country and the BJP, and what are the learning lessons from the life and persona of Atal Bihari Vajpayee. Joining me, some brilliant journalists and analysts who've seen Vajpayee operating from close quarters. Akhilesh Sharma, political editor, NDTV India. Next to him is Abhigyan Prakash. You already know him. He's been with us for a very long time. Also joining us is Ajay Singh, editorial director of Governance Now. And also, very shortly, we'll be joined by editor-in-chief Rajya Sabha TV, Rahul Mahajan, who's gone for the Vishwa Hindi Sammelan to Mauritius. He'll be shortly joining us. But I must remind the viewers that Abhigyan Prakash and Rahul Mahajan were these two journalists who've been known in the media circle as two journalists who've been very close to the Vajpayee family. I welcome all the guests here on the program. And my first question to you, Akhilesh, is that how would you really remember the Vajpayee legacy at this point of time? I think he was not only a very humble politician, but he was a statesman, and he has a legacy which I think will be followed by all the politicians of our time. It's very difficult to fill the void created by his death, his absence. But I must add one point about his politics. He was very accommodative. He was not combative. He was a politician who used to carry everybody, be it from opposition point of view or the opposition party, along with him. And that is the beauty of his politics. And we witnessed it very closely. Abhigyan is, of course, sitting here. He is more senior to me as far as Mr. Vajpayee is concerned. But yes, we have seen him very closely. We had this opportunity to cover his politics, his prime ministership for a very long time. And I noticed that the way he carried along everybody, like Mamata Banerjee from West Bengal, Jalita from Tamil Nadu, you know, Akali Dal from Punjab, all these political parties, regional parties, which had their own regional ambitions, he took them along. And, absolutely, you know, first time he had this experiment that a non-Congress prime minister can complete 6 years of prime ministership. So that's the example he set in. So you remember him more as a consensus builder, as a politician who will be known in history by with his conciliatory approach. Abhigyan, if I were to ask you to dissect the persona of Atal Bihari Vajpayee, what are the memorable, you know, the tenets which you remember of him as a politician? Like one point Akhilesh just mentioned of him as a consensus builder. Yeah, of course, as a consensus builder. But the biggest thing, and I've been writing it, saying it, lack of arrogance. Lack of arrogance from a leader of that stature. Today's politician come into power for maybe months or whatever, and they completely lose it. Their heads swell. They don't know how to behave in public life. Now, here is a man who's seen parliament from the Nehru era and is also sometimes referred to as Nehru of the right. Just a simple thing, a simple message is don't be arrogant with power. He was not a man, as I've repeatedly said, who worked to gain power or to gain a certain position. He believed in his politics. And as I saw him more closely and in more relaxed atmosphere, it was just very simple. Absolutely. As, you know, in his interaction, in his behavior. Now, these are the things. And believed in direct connect. He did not want to interact. I always call him a leader with tremendous jansamvad, because he actually said that look at the people in front of you, make an eye contact, is to tell me if you can read the people's mind in the first three rows of a political rally, you'll know exactly if your candidate is winning or losing. So he was that. So today's politician, my only request, appeal, I mean, I'm not politician myself,
So just learn one thing from this man. Power never got to him. Absolutely. As simple as that. And what I think has been most mesmerizing about Atal Bihari Vajpayee was that the elan and the finesse with which you were talking about, that he connected with the people. But what has been mesmerizing is that the man who connected with zillions and zillions of people in election rallies and crowds, but when he was alone, he used to retire, and sometimes there were moments when he just used to go numb. Joining me now is Editor-in-Chief Rajya Sabha TV, Rahul Mahajan, who again is someone who's known the Vajpayee family and Vajpayee as a man, as a politician, very closely. Rahul, what are your thoughts at this point of time? The thing is that we have lost a leader of a class which you will not see, maybe you will not see again. Because he had such traits which are very rare in politics. He was such a accommodative leader for various people who have, even if somebody is against that person, he was so accommodative that he has always gone out of his way to connect with that person. Another thing about this person is that he has always cherished his friendships with various people. And that's why this kind of reaction from various quarters, even from outside India and from the various parties, are coming after the loss of such a leader of India. Absolutely. And I'll go to, you stay on, Rahul, I'll come back to you again. Let me go across to Ajay Singh. If I were to talk about the Vajpayee legacy, what would you really remember and how would you want the history to remember this iconic leader? Well, if you ask me, I'll say that Arun Jaitley has aptly described him as Teflon Prime Minister. So Teflon is a kind of coating where nothing sticks. So he was described as such when at the height of controversy during this scandal in which Bangaru Lakshman has to leave. I mean, all charges were flying thick and high, but Vajpayee was insulated from it. And that was the beauty of his persona, that nothing is stuck to him. Absolutely. But Akhilesh, what baffles everyone is the kind of challenges which Atal Bihari Vajpayee had to face. And that's what Ajay just said, that he was a Teflon-coated prime minister. But whether it came to the controversy regarding Bangaru Lakshman, whether it was Pokhran or IC-814 hijack episode, all these challenges which came his way, actually, if you look at the current context, any prime minister would apparently, you know, people would have started demanding the resignation of the Prime Minister, would have just started saying that, okay, give up your seat, you're not fit. But still, he survived. He not only survived, he completed his term of 6 years as the first non-Congress Prime Minister of the country. And as far as coming to the corruption charges, concerned, Mr. Ajay Singh has rightly pointed out, nothing stuck to him. And I recall allegations were made against his defense minister, George Fernandes. He asked him to resign. After the pressure by Mamata Banerjee, was a valuable ally that time. And Jayalalitha was very crucial in supporting him that time when he had a very thin majority in parliament. That time when some certain charges were placed against a minister belonging to her party, Mr. Muthaiya, he did not hesitate a minute to ask for his resignation, and that led to a bitter relationship with Jayalalitha, which ultimately led to fall of his government 13 months later. But he never compromised on corruption charges. And that is one thing which he will be remembered for. Other contribution which I feel that should be mentioned here, his zeal, his a wish for a peaceful relations with the neighbors, specifically Pakistan. You know, I was talking to Mr. Ashok Tandon, who was the media advisor to Prime Minister that time. And he mentioned that when the government was formed in 1998, they had a brainstorming session in Shimla. And there it was decided that everybody was giving their inputs, what should we do in the next 5 years, what should be our priority, all these issues were discussed there. And that time, Atalji spoke in the last. He's used to be the last words whenever some discussion was taking place. And he mentioned two facts, that he wanted friendly relations with the neighbors, specifically Pakistan, and he wanted a peaceful solution of the
Kashmir problem. He tried his best for that. If you In recall, fact, I don't remember it clearly. Shayad Pakistan ke kisi minister ne unko ye bola tha ki Kashmir adhura, Pakistan adhura hai Kashmir ke bina. To Vajpayee ji ne ye bola ki Hindustan adhura hai Pakistan ke bina. Yeah, so that was his immediate, response. And that was Atalji's style. The immediate reply. And some major issues will come up before him, and then he will make some remark that, totally shift the focus away from the controversy or something like that. But as far as Pakistan is concerned, we recall it that how he took a bus journey to Lahore, and that was a historical bus journey. But Absolutely. After he was betrayed in Kargil, he replied it. So on every front, he showed his decisiveness, and that was the best quality of his prime ministership. Decisive hona or at the same time consensus building. It showed contrarian sides of a man like Vajpayee. Sometimes he was soft as a flower. Sometimes he displayed that he was hard as an iron. Which is why do people say that he was almost an enigma and people couldn't understand him? Well, it's very clear that he belonged to an ideology, which is, of course, the Sangh. And after the Janata Party experience in April 1980, BJP was born. He was a creator of that. So you have to understand that being in that space, he knew exactly how to balance and take his line forward. He was a person who did not mince his word after the Babri demolition. He said he criticized it. So he knew this art, and that's what makes him Vajpayee, as I've been saying for the last 2 days now. So he knew it. He knew how to balance it. Secondly, he had gained enormous trust of people in politics at certain level, interpersonal relationship matters. It matters whether I want to be with somebody whom I can trust and is not going to hurt my own political domain. So when I spoke, I remember very clearly to allies who had come in front to give support to Atal Bihari Vajpayee. Their only thing was they did not fear him. There was trust that as long as Atalji is there, we'll be taken care of. So he already came from that experience where he knew the balance. And also, he knew his mind, his own mind, better than anyone else. I have a very deep sense as far as Atalji is concerned. I've said this or written about it many years ago also. I just thought sometimes he consulted people for the sake of consultation. Mm-hmm. And he within himself knew exactly what to do and kind of politely and beautifully convince the rest to come around. Absolutely. So that is something, that is something that a leader creates who's loved and respected. That is something you can't finally achieve with pressure and fear. So that was Vajpayee's speciality. Just add to this point, he always spoke in the meeting, whenever the consultation was taking place, his was the last words. Sabke sunne ke baad bolne ke baad apna faisla hai. Rahul Mahajan continues to be with us. Rahul, abhi aapne suna Abhigyan aur Akhilesh ne jo baatein Vajpayee ji ke baare mein kahi, lekin unke jo staunchest critics the, wo hamesha ye bolte the ki wo Nehruvian legacy ko aage badha rahe hain aur unki taraf se jo criticism aata tha wo ye aata tha ki koi jo counter establishment formula hai wo Vajpayee ji leke nahi aa rahe hain. To kya jo those times in which Vajpayee actually blossomed as a leader of or a leader who was class apart, kya wo us era ki ek need thi, which is why he preferred that kind of balancing act, ya kuch ek sochi samji ek jo strategy ke tehet wo soch rahe the ki yahi ek successful formula hai jo politics mein successful hoga. Main isko is tarah se describe karunga ki Atal Bihari Vajpayee ne is desh ko ek alag hi era diya hai. Agar aap ये ध्यान दें कि पोखरण दो के बाद 1998 में पोखरण दो के बाद जब पूरी तरह से अमेरिका और बाकी सारे देशों की तरफ से भारत पर रिस्ट्रिक्शंस लगा दी गई थी, टेक्नोलॉजी और इकोनॉमिक रिस्ट्रिक्शंस लगा दी गई थी, उस वक्त भी अटल बिहारी वाजपेयी अपने इस फैसले पर अडिग थे कि उन्होंने जो किया वो सही किया और उन्होंने प्रूव किया. उसके बाद आपको अगर मैं आगे उससे लेके जाऊं तो आपको ये ध्यान देना होगा कि उस वक्त भारत की जो इकोनॉमी थी, जीडीपी 8% से ज्यादा के ग्रोथ रेट से बढ़ रही थी, उस वक्त जो इन्फ्लेशन था 4% कुल था. तो उन्होंने ना केवल एक देश को एक अभिमान दिया था उस वक्त, और साथ में उन्होंने ये भी इंश्योर किया था
देश की इकोनॉमी जो है वो बहुत अच्छे से आगे बढ़े। इसके साथ साथ मैं ये भी बोलूंगा कि मुझे तो ये भी पता है कि वो किस तरह से अपने फैसलों को लेकर एडिक्ट थे। अगर मैं पोखरण की ही बात करूं तो उस वक्त एक इंसिडेंट मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से वो अपने जो इरादे थे या फिर अपनी बातें थी उसको किस तरह से अपने प्रिंसिपल्स को किस तरह से निभाते थे। उस वक्त ये पोखरण के जो टेस्ट होने थे वो थे और आर्मी की तरफ से एक फोन वाजपेयी जी के घर पे लगाया गया था और वाजपेयी जी जो हैं, आपको ये भी मैं उस वक्त बता दूं कि उस वक्त पहली बार टेस्ट टल गया था और दूसरी बार हुआ था उसके बाद। वाजपेयी जी इस पूरे मामले को लेकर इतने ज्यादा एक्साइटेड थे या ये कहूं कि इतने ज्यादा कंसर्न थे कि वो उस फोन के किनारे पर सोफे पे सो रहे थे। बार बार उनकी फैमिली ने आके उनसे पूछा कि आप यहाँ पे क्यों सो रहे हैं, तब भी वाजपेयी किसी ना किसी तरह से बात से उसको टालते रहे और अंत तक उन्होंने अपनी फैमिली तक को ये नहीं बताया कि आखिर देश जो है वो एक इतना बड़ा जो है वो काम करने जा रहा है। तो उनका एक कन्विक्शन था, उनकी एक सोच थी, उनका प्रिंसिपल थे जिसपे वो चलते थे। Absolutely, very well described. As far as Pokhran is concerned, Akhilesh, jaisa bhi Rahul bhi keh rahe the ki ek bahut bada milestone tha country ke liye bhi, aur jis tarike ki secrecy ko maintain karne ke liye Vajpayee ji ne jo pehal ki thi aur pura jis tarah se scientists ekjut hue Pokhran ko anjaam diya gaya, at the same time jo abhi Abhigyan bhi keh rahe the ki wo jis conviction ke sath wo lekar aaye the ki bhai hame Pokhran को अंजाम देना है, लेकिन एट द सेम टाइम उन्हें ये भी पता था कि किस तरह के इकोनॉमिक सैंक्शंस इंडिया पर लगाए जाएंगे, लेकिन एक दृढ़ता भी थी कहीं ना कहीं उनके मन में कि शायद हम इन इकोनॉमिक सैंक्शंस के बाहर भी आ जाएंगे। तो उस समय जो जो गाइडिंग फोर्स थी, जो उनके माइंड को गाइड कर रही थी, वो क्या चीज़ थी? बिकॉज आप इतने कॉन्फिडेंट या ओवर कॉन्फिडेंट भी नहीं हो सकते थे कि नहीं इंडिया उन सैंक्शन से बाहर आ जाएगा। जो गाइडिंग फोर्स थी मेरे ख्याल से वो राष्ट्रीय हित था, नेशनल इंटरेस्ट, और जिस निर्णायक क्षमता का मैंने जिक्र किया वही निर्णायक क्षमता उन्होंने दिखाई थी, ये जानते हुए भी कि ये जो परमाणु परीक्षण वो करने जा रहे हैं इसके क्या परिणाम होंगे। वे जानते थे कि उस वक्त जो अर्थव्यवस्था की हालत है उसमें क्या उसके परिणाम हो सकते हैं, उसके क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं, इसका आकलन भी उन्होंने किया। वे जानते थे कि अमेरिका इस बात से कितना नाराज़ होगा, किस तरह के आर्थिक प्रतिबंध लगाएगा, लेकिन इसके बावजूद भी न सिर्फ उन्होंने सफलतापूर्वक परमाणु परीक्षण किए बल्कि जो उसमें गोपनीयता रखनी चाहिए थी वो भी बरकरार रखी गई। जो लोग जुड़े हुए हैं, अभी आपने कुछ दिनों पहले एक फिल्म भी देखी होगी, पोखरण के ऊपर एक फिल्म भी बनी है, किस तरह से हमारी सेना ने और हमारे वैज्ञानिकों ने जो अमेरिका के सैटेलाइट्स थे उनसे उस परीक्षण की पूरी जो तैयारी थी उसको छुपा करके रखा था। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी कामयाबी थी। एक संयोग की बात है कि जिस दिन 11 मई 1998 को उन्होंने अनाउंसमेंट किया था उस वक्त मैं 7 RCR पर था। Okay. तो मुझे वो दिन याद है जब अटल जी आए थे, एक छोटा सा पोडियम लगाया गया था उनके लिए, उस पर तिरंगा लगाया गया था, उस पर आते ही अटल जी ने ये ऐलान किया था। और मुझे ये भी याद है कि उसमें से उस वक्त जो पत्रकार थे उनमें से कुछ जो एजेंसी के पत्रकार थे वो किस तरह तेज़ी से के साथ बाहर भागे थे क्योंकि उन्हें तब ये खबर ब्रेक करनी थी। तो मुझे याद है ये दिन, और वाकई वो एक बहुत बड़ा फैसला था। मुझे लगता है कि जो उनके 6 साल का प्रधानमंत्री कार्यकाल रहा उसमें परमाणु परीक्षण, करगिल युद्ध, ये लाहौर बस यात्रा और उसके बाद साथ साथ जो उन्होंने कुछ काम ऐसे किए हैं जो मुझे लगता है कि आज भी याद रखे जाएंगे। सबसे बड़ा उनका मैं काम मानता हूं कि जो गांव में सड़क बनवाने का उन्होंने फैसला किया, प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, आज भी आप किसी किधर भी निकल जाएं, दिल्ली से 200-300 किलोमीटर दूर आपको सड़क पर बोर्ड दिख जाएगा प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना का। तो वो दिखाता है कि किस तरह से कनेक्टिविटी पर उन्होंने जोर दिया था। जो टेलीकॉम रिवॉल्यूशन उस वक्त हुआ, जिस तरह की पॉलिसीज़ में चेंज किए गए, वो आज हम देखते कि कितनी आसानी से हमको मोबाइल सुविधाएं सब उपलब्ध हैं। इनफैक्ट जब आप जैसे पत्रकार इन बातों का उल्लेख करते तो मैं हमेशा यही बोलती हूँ कि यू ऑल वर वेरी लकी जर्नलिस्ट, फॉर्चुनेट लॉट हु एक्चुअली सॉ वाजपेयी फ्रॉम सच क्लोज क्वार्टर्स। यू शुड ऑलवेज पेन इट इन द फॉर्म ऑफ कॉलम्स, बुक्स, एज व्हाट अभिज्ञान इज सेइंग, इज मेंशन इट इन हिज राइटिंग्स। मैं अजय सिंह के पास जाऊँगी। अजय, अभी आप अखिलेश को सुन रहे थे, इन्होंने प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की उन्होंने बात कही। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जो फ्यूचरिस्टिक इकोनॉमिक पॉलिसीज थी, जहाँ तक उनका सवाल है, किस तरह की नींव वाजपेयी जी ने रखी और ऐसी नींव रखी कि जिसका अनुसरण आज तक हो रहा है? देखिए, अखिलेश अभी बात कर रहे थे कि 11th मई को वो वहाँ पे थे और मुझे याद है कि मैं भी उस वक्त वहीं पे था। हम लोग घूम रहे थे और अचानक पता चला कि प्राइम मिनिस्टर के घर से पे जाना है और ये नहीं समझ में आया कि आखिर इशू क्या है।
और जब वहां गए और ये अनाउंसमेंट हुआ तो वाकई में हम लोग भी चौंक गए. तो ये जरूर था कि वाजपेयी जी का एक राष्ट्रवादी सोच तो था लेकिन ऑर्थोडॉक्सी नहीं थी. तो आरएसएस जहां पे इकोनॉमिक नेशनलिज्म की बात करता था, आर्थिक राष्ट्रवाद की, वहां वाजपेयी जी आर्थिक राष्ट्रवाद के साथ साथ ओपननेस की भी बात करते थे. और अगर आप देखिए तो ओपननेस की जितनी भी नीतियां उस समय तैयार हुई बनी वो वाजपेयी जी के टाइम में सबसे अधिक थी. एफडीआई ज्यादा हुआ था, एफडीआई को इनवाइट करना, और ये उन्होंने ओपनली किया. और यही वजह थी जिससे कि अगर आपको याद हो तो एसजेएम के साथ उनका एक अच्छा झगड़ा चला था जिसमें एसजेएम ने कहा था कि जो वाजपेयी जी हैं वो आर्थिक राष्ट्रवाद के अगेंस्ट जा रहे हैं. तो ये सारी चीजें हुई लेकिन वाजपेयी जी उस पर लगातार रहे और उन्होंने कहा कि ओपननेस ही रास्ता है. और वो लगातार उनका चलता रहा जिसमें कि पीएसयूज अगर आपको याद हो तो उसके बाद शायद उतने डाइवेस्टमेंट आज तक नहीं हुए जितना उनके टाइम में हुआ था. It's undoubtedly the kind of economic futuristic policies which Atal Bihari Vajpayee came with, and as I said that it's still being followed, and Prime Minister Narendra Modi has ensured that he carries on those footprints of Atal Bihari Vajpayee. Coming to you, Abhigyan, the fact that we were talking about Pokhran, then we spoke about economic futuristic policies, but one thing where we unfortunately, in the last 24 hours, what we have missed is one mention about present-day Aadhaar. When Kargil war happened, I was reading somewhere that these identification numbers were issued. Could you shed light on that? And you know how Aadhaar has been actually built on a concept which was brought in that time, and now it's being carried forward in some other form. Firstly, quickly, it's just as we say in Hindustani, ittefaq. Akhilesh was there, so was Ajay. Ajay and I used to cover the BJP together, Ajay Singh. And when that Pokhran press conference happened, so I also had to, having the information quite early, had to run out to tell to the people in my office that India had gone nuclear. So this is one thing I'll always remember. And I was also pulled up later for being a little too fast with it from the other side, not from, of course, naturally my office. Coming to the identification point, I had this conversation once with him. And this was at one of the chit-chats during his visits in Manali. So, he, as I said, he was a very global person. Just before your program started, I was saying that he never needed an identity because he was always, I remember traveling with him to a European Union summit in the early days of his prime ministership. So he was referred to as former foreign minister. He would now become the Prime Minister of India. First BJP leader who was known internationally, including, and a very good point was made by somebody earlier, who made an enormous presence felt also in the Middle East. Absolutely. So he understood that eventually you will have to build in some sort of a identification system. See, any formula that has arrived at, like an Aadhaar, of course, is a point of debate. But he had that sense. So I'm not too sure if one can clearly say that Aadhaar or whatever the transition and the final picture of Aadhaar emerged was happened then. But definitely he spoke about the larger identification system because he was very well aware of the fact that you are living in the age of terrorism, which is a kind of proxy war which India or any other country is facing, which has been many times proved. So he used to talk about a larger society recognition in a way that it is in tandem with the government, or with the establishment of the day. So that I clearly remember, but I would not be very sure to say that the thought of Aadhaar really came from there. Ajay ji, aapke paas aana chahenge, jin economic policies or foreign policy ki abhi Abhigyan baat kar rahe the, aur jis dexterity or
जिस दृढ़ता से उन्होंने इस चीज़ का हमेशा एक पहल किया कि इकोनॉमिक पॉलिसीज़ और फॉरेन पॉलिसीज़ को हम अमेलगमेट करेंगे तभी शायद देश आगे बढ़ेगा, क्योंकि देश जिन दिनों से उस समय गुजर रहा था तो एक ज़रूरत भी थी उस समय की कि आप इकोनॉमिक पॉलिसीज़ और फॉरेन पॉलिसीज़ को कहीं ना कहीं उसका समावेश हो, तो उस ईरा को और इन दोनों पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए आप कैसे याद करेंगे वाजपेयी जी को कि किस तरह से उन्होंने ये चैलेंज आगे बढ़ाया? नहीं देखिए, इकोनॉमिक ओपननेस तो उस समय आ ही गई थी, लेकिन वाजपेयी जी के टाइम में आते आते ये लग रहा था कहीं ना कहीं स्टैग्नेशन है। तो फर्स्ट तो ये था कि वाजपेयी जी ने उस स्टैग्नेशन को ब्रेक किया, और ब्रेक के बाद वो नेक्स्ट स्टेप पे ले गए जिसमें एफडीआई के लिए ओपन किया। okay. और पीएसयूज जितने भी इस तरह के थे जिनको कि उनको नहीं रखना है, बेचना है, तो उनको बेचना शुरू किया था। ये सब चीजें अगर उस वक्त आपको याद हो तो एसजेएम और पीएमएस जो आरएसएस का एक ट्रेड यूनियन है जी, वो अपोजिशन में था। तो उस अपोजिशन को झेलना मुझे याद है कि कई इस पे सरकार, बीएमएस, आरएसएस, इन लोग की बैठ के बातें होती थी, मीटिंग्स होती थी, जिसमें ये अपोज होता था कि आप एफडीआई को नहीं खोल सकते हैं, और कई सेक्टर्स ऐसे थे जिसमें कि एफडीआई बहुत लो लेवल पे था या नहीं था जिसको खोला गया। तो ये बात जरूर है कि उनका विदेश नीति और इकोनॉमी ये दोनों एक साथ चलता था, और उनको कहीं ना कहीं लगता था कि अगर सामंजस्य इसमें है तो शायद देश की आर्थिक स्थिति में कुछ अच्छाई होगी, और शायद वो हुआ भी। और आज भी अगर आप देखिए तो उसके बाद के जो लोग थे वो लोग उसी को आगे लेके चल रहे हैं। बिल्कुल, अनडाउटेडली what he did by amalgamating the foreign policy and the economic policy, it was actually became a building block for the 21st century India. Rahul, I think हमारे साथ तभी बने हुए हैं। राहुल, बहुत लोग ये भी कहते हैं जब इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की बात होती है, खासकर डिसइन्वेस्टमेंट की बात कहते हैं, तो लोग अक्सर एनालिस्ट के ने ये इस बात को लिखा है कि अगर 2004 का इलेक्शन वाजपेयी जी जीत जाते तो शायद एमटीएनएल, एयर इंडिया जैसी जो गवर्नमेंट पीएसयूज हैं शायद उनका प्राइवेटाइजेशन हो जाता। क्या ये सच है? ये बात बिल्कुल सही है कि उस वक्त गवर्नमेंट में या सरकार में एक ये सोच थी कि सरकार को जो है वो प्रबंधन के क्षेत्र में रहना चाहिए, ना कि बिजनेस के क्षेत्र में। ये बात साफ थी कि वो मानते थे कि सरकार को जो है वो गुड गवर्नेंस देनी है, ना कि उसको बिजनेस करना है। और शायद यही थॉट जो था वो डिसइन्वेस्टमेंट के पीछे था। आपने एक सवाल पहले पूछा था, उसका मैं जरूर जवाब देना चाहूंगा। जो फॉरेन पॉलिसी की बात है, मैं फिर आपको थोड़ा पीछे ले जाऊंगा। पोखरण के बाद जितने संबंध माने जा रहे थे कि अमेरिका से खराब है, अगर 2000 में क्लिंटन भारत आते हैं, और वो ऐसे समय में भारत आए थे जब बहुत सालों तक, बहुत डिकेड्स तक कोई जो अमेरिकी राष्ट्रपति है वो भारत नहीं आया था, तो ऐसे में क्लिंटन को भारत लाना भी अपने आप में डिप्लोमेसी का क्यूमन दिखाता है उस सरकार का। दूसरी तरफ जहां आपने एफडीआई की बात की या फिर आपने इकोनॉमिक पॉलिसीज की बात की, मैं एक चीज और कहना चाहूंगा कि इम्प्लीमेंटेशन भी उस सरकार, जो वाजपेयी सरकार थी, उसका इम्प्लीमेंटेशन भी बहुत अच्छा था। अगर हम ये मानते हैं कि उस वक्त बहुत बड़ा काम सड़कों पे हुआ था, तो ये भी हमें ध्यान रखना चाहिए कि उस वक्त बीसी खंडूरी जो थे वो ये काम कर रहे थे, वो जो है सड़कों को बनाने का काम उनका था, वो उसके मंत्री होते थे। तो एक भी आरोप उस दौर पर करप्शन का या पैसे की धांधली का कि बहुत बड़ा और बहुत काफी सारा जो धन है उस समय सड़कें बनाने में इस्तेमाल किया गया था, ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। जहां तक हमारे जो एफडीआई की बात है, उस वक्त ये भी आपको ध्यान होगा कि 2004 के आसपास जब अगर हम उस वक्त हमारे फॉरेन रिजर्व की बात करें, तो उस समय पहले की सरकारों के मुकाबले उस समय हमारे फॉरेन रिजर्व्स बहुत ज्यादा थे और बहुत अच्छी स्थिति में थे। बिल्कुल, और शायद यही कारण है कि लोगों ने उस समय ये लिखना शुरू किया कि पहली कोएलिशन गवर्नमेंट और इतने सारे रिफॉर्म्स लेकर आना ही अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी, विच एक्चुअली हेल्प्ड वाजपेयी टू गेन एन आइकॉनिक स्टेटस। मूविंग ऑन नाउ फ्रॉम रिफॉर्म्स, अखिलेश,
I want to talk about how he handled the Kashmir problem, vis-a-vis Pakistan, of course. Kis tarah se unhone, aapne iske pehle bhi list kiye the ki jo jo initiatives unhone liye, at the same time unhone ye bhi dikhaya ki rashtra hit aur jo national security hai usse wo kabhi compromise nahi karenge. To jo ek formula jiski bar bar zikr hoti hai, PDP chief Mufti Muhammad Saeed ne अपनी डेथ के थोड़े दिन पहले उसका जिक्र किया था कि नरेंद्र मोदी जी को वाजपेयी जी के ही रास्ते पे चलना चाहिए, शायद उसका कश्मीर प्रॉब्लम का रेजोल्यूशन उसमें होगा. हमने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को अभी 15 अगस्त की स्पीच में वही बात का जिक्र करते हुए सुना. तो ये जो एक कश्मीर प्रॉब्लम के जो लिए जो उन्होंने एक टेम्पलेट बनाया था, उस टेम्पलेट को आज भी पूरा पोलिटिकल फ्रेटर्निटी उसकी बात करती है. तो उस समय में जब उन्होंने ये फॉर्मूला दिया था, उस समय लोग उनको कैसे देखते थे कि क्या एक्चुअली लोगों ने सोचा था कि कश्मीर प्रॉब्लम आप इस प्रिज्म से सॉल्व कर सकते हो? देखिए अटल जी कश्मीर समस्या को लेकर बहुत गंभीर थे. ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो उनके राजनीतिक जीवन की शुरुआत हुई वो भी कश्मीर से ही हुई थी. श्यामा प्रसाद मुखर्जी जब गए थे वहाँ पर तो उनके साथ गए थे सहायक के तौर पर, एक रिपोर्टर के तौर पर आप मान सकते हैं. और वहीं से वो जो एक राष्ट्र की बात होती थी कि एक झंडा होना चाहिए, एक कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, तो उस सोच के साथ वो उनके संस्कार बड़े हैं, राजनीतिक जीवन उन्होंने उसी से शुरू किया. जब वो प्रधानमंत्री बने, जैसा मैंने जिक्र किया कि जब बात हुई थी तो उनके दिली ख्वाहिश थी है कि कश्मीर समस्या का हल होना चाहिए, पाकिस्तान के साथ रिश्ते बेहतर होने चाहिए, और इसके लिए उन्होंने सारे कदम उठाए अपनी ओर से. उनके मन में ये भी विश्वास था कि अगर इस समस्या का हल हो सकता है तो वो शायद एक गैर कांग्रेस सरकार ही कर सकती है या फिर एक भाजपा वाली शासन वाली सरकार ही कर सकती है. ये उनकी कम से कम एक सोच थी. तो मुझे लगता है कि इसीलिए उन्होंने कई सारे वो कदम उठाए जिनको कि आप बोल्ड भी कह सकते हैं जी. जो कि आपको हैरानी भी हो सकती है जो हुई भी लोगों को. जब वो लाहौर बस लेकर के गए तो लोगों ने सोचा कि अरे ये क्या हो गया. जब वहाँ वो गए, जब उन्होंने मीनार पाकिस्तान में जाकर के एक तरह से पाकिस्तान के वजूद को स्वीकारा, जो कि द्विराष्ट्र की जो थीरी थी जिन्ना की उस पर एक तरह से मोहर लगाने वाली बात हुई, उसको लेकर के यहाँ पर भोहें भी तनी सब लोगों की जो कम से कम मानते थे कि उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था. लेकिन उन्होंने खतरा लिया, एक जोखिम मोल लिया, वो गए, उन्होंने वो करके दिखाया. लेकिन बदले में उन्हें जब विश्वासघात मिला, जब उनकी पीठ पे छुरा घोंपा गया करगिल में, घुसपैठियों की शक्ल में पाकिस्तानी सैनिक भेजे गए, तो उन्होंने उसका मुंहतोड़ जवाब भी दिया. उन्होंने दिखा दिया कि किस तरह से वो कठोर फैसले करने में, सैनिक कार्रवाई करने में भी सक्षम हैं. पहली बार भारतीय वायुसेना का इस्तेमाल अपने ही क्षेत्र में किया गया और उसके बाद जो है दुश्मनों के दांत खट्टे कर दिए गए. अमेरिका कहता रहा कि वो मध्यस्थता करना चाहते, अटल जी ने मध्यस्थता से इनकार कर दिया. तो ये सारी बातें उनकी लीडरशिप को दिखाती हैं. उसके बाद फिर से पहल हुई. अभी एक वरिष्ठ पत्रकार हैं, उनकी एक किताब आई है जिसमें उन्होंने जिक्र किया कि तत्कालीन जो पाकिस्तान के उच्चायुक्त थे वो उनको लालकृष्ण आडवाणी जी के घर लेकर के जाया करते थे जब आडवाणी जी गृहमंत्री थे, तब बातचीत कराने के लिए. और उसी बातचीत का नतीजा था कि मुशर्रफ की आगरा यात्रा हुई. अब वो आगरा यात्रा क्यों फेल हुई सब लोग जानते हैं. जिस तरह से मुशर्रफ ने यहाँ पर संपादकों के साथ एक टेलीवाइज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें भी मुझे मैं था उस वक्त मौजूद उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और मुझे लगता कि वो एक बहुत बड़ा ब्रेकिंग पॉइंट था जिसके चलते ये बात नहीं बन पाई. और फिर आपने देखा कि जब अटल जी ने हौसले दिखाने थे तब दिखाए फिर से. जब संसद पर हमला हुआ तो उसके बाद उन्होंने अपनी सेनाओं को सीमा पर तैनात करने में कोई चूक नहीं की और 9 महीने तक हमारी सेनाएं जो है वो पाकिस्तान के साथ आंखें से आंखें मिला करके खड़ी रहीं. वो किसी तरह का मध्यस्थता स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं हुए. लेकिन ये बात ज़रूर है, आलोचक लोग ये कहते हैं कि शायद इसके पीछे उनकी ये ख्वाहिश थी कि वो नोबेल पीस प्राइज़ लेना चाहते थे, एक शायद वो चीज़ रह गई जो अधूरी. लेकिन मैं ऐसा नहीं मानता. मैं मानता हूँ कि वो दिल से चाहते थे कि भारत और पाकिस्तान के बीच में रिश्ते बहाल होने चाहिए, सामान्य होने चाहिए, और साथ ही कश्मीर समस्या का कोई ऐसा हल निकलना चाहिए. आपने बिल्कुल सही कहा कि जो बात उन्होंने कही उसके चलते कश्मीर के लोगों में बेपनाह मोहब्बत अटल जी के लिए है. उनके निधन के बाद वहाँ से भी बहुत शोक संवेदनाएँ आई हैं. और जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का हमने अभी भाषण सुना है 2 दिन पहले, कश्मीरियत को लेकर के, इंसानियत को लेकर के और जमहूरियत को लेकर के जो उन्होंने बात की है वो वही बातें हैं जो अटल जी ने की थी. बिल्कुल. और वो किसी न किसी और शब्दों में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी उसको कह रहे हैं, जैसे उन्होंने कहा कि गोली और गाली से नहीं बल्कि हमें वहाँ के लोगों को गले लगाना है. एंड इवन एस दुलात हैज रिटन अ ब्यूटीफुल पीस टुडे इन इंडियन एक्सप्रेस saying that how Kashmiris today are mourning the death of Atal Bihari Vajpayee. So in fact, there are lots of things to remember about Vajpayee. But now the point which I want to come to, Abhigyan, is Vajpayee and his relations with BJP. How he built BJP brick by brick.
to which destination he got BJP and now where BJP is as a dominant force. तो आपसे ये जानना चाहेंगे कि कैसे उस आदमी ने बीजेपी को बिल्ड किया, जो पार्टी जो कि एक भारतीय जनसंघ के फॉर्म में थी, फिर वो धीरे धीरे एक समय 1984 का आया जब सिर्फ दो सीट्स थी और फिर उधर से पार्टी किस तरह से आगे बढ़ी, तो उस लेगेसी को आप कैसे देखते हैं? नहीं, ये तो बड़ा स्पष्ट है. देखिए, ये बड़ा लंबा इसका उत्तर है, लेकिन मैं संक्षेप में आपको बताने की कोशिश ये करूँगा कि 1986 6 अप्रैल को भारतीय जनता पार्टी का जन्म हुआ. उससे पहले का इतिहास हम सब जानते हैं. एक ड्यूअल मेंबरशिप के मसले पर जनता पार्टी का पूरा एक्सपेरिमेंट जो है वो धराशाही हो गया. अटल जी जैसे नेताओं की सोच थी कि अब अपनी हमें अब जगह बनाने की ज़रूरत है. लेकिन कहानी जो बीजेपी की राइज की है वो उसके बहुत बाद शुरू होती है. पहला पॉइंट आप ये समझिए. दूसरी बात कि जब राम मंदिर का आंदोलन अपने चरम पर था और लखनऊ में बड़े होने की वजह से उसको तो हमने भी देखा स्कूल के समय में, तब कौन थे उसका चेहरा और नेता? वो लाल कृष्ण आडवाणी थे. लेकिन उसके बाद परिस्थितियां ऐसी बदली. अब उसमें ना कहना बहुत गहरा इतिहास है, खासतौर पर 1993 में एक SP-BSP की बहुत बड़ी कास्ट अलायंस हुई उत्तर प्रदेश में. भारतीय जनता पार्टी जो है वो जीत नहीं पाई, जबकि कल्याण सिंह की सरकार बर्खास्त की गई थी और पूरा माहौल था भारतीय जनता पार्टी के लिए. तो 1995 जब आया, 1995 में आडवाणी जी ने अटल जी के नाम को प्रधानमंत्री के तौर पर आगे किया और उस दिन से अटल बिहारी वाजपेयी ने यह बीड़ा उठाया लाल कृष्ण आडवाणी के साथ कि बीजेपी अनटचेबल क्यों है, बीजेपी अछूती क्यों है. और वहीं से आहिस्ता आहिस्ता करके वो आधार जिसको अंत में एक सफल कोएलिशन पॉलिटिक्स की शक्ल देखने को मिली, अटल बिहारी वाजपेयी के 5 साल का टर्म जब पहली बार एक नॉन कांग्रेस सरकार ने पूरा किया, तो वो आधार उसका वहां से बनना शुरू हुआ. उसमें 13 दिन की सरकार का एक विफल एक्सपेरिमेंट था. आप गिर गए, अटल जी ने अपनी बात रखी, कहा संसद में खड़े होकर कि बीजेपी क्यों अनटचेबल है. तो आहिस्ता आहिस्ता करके बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई, नए लोग जुड़ने लगे. उस समय कहा जाता था भारतीय जनता पार्टी से वो कोई पार्टी जुड़ ही नहीं सकती जो वैचारिक तौर पर बीजेपी जैसी नहीं है. वो 24 पार्टियों का NDA बना. इस तरह से खुद को साथ लेकर चलते हुए, यही तो सबसे बड़ी खूबसूरती थी. Absolutely. वो पार्टी को भी आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा रहे थे. दूसरी चीज़ क्या कि जब उनका समय था और उस हिसाब से वो प्रधानमंत्री की जब कुर्सी पर काबिज थे, तो बड़ा क्लियर था कि बीजेपी के जो विवादित मुद्दे हैं वो पीछे रहेंगे. मैं आपको पूरी एक घटनाक्रम बता सकता हूं. जब शिलान्यास का प्रयास हुआ था अयोध्या में, मैं सारे समय था और उसको अटल बिहारी वाजपेयी के प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने मॉनिटर किया था और बहुत क्लियर था कि ये उस तरह से नहीं होना है. ये अटल बिहारी वाजपेयी प्राइम मिनिस्टर थे, तो उसके भी मैं बहुत सारे डिटेल्स आपको बता सकता हूँ. तो वो दोनों चीज़ों को साथ साथ लेकर वो चल रहे थे. एक तरफ उनकी सरकार थी, उनका कोएलिशन था, और एक तरफ भारतीय जनता पार्टी थी जिसको संतुलित करने में इस बात की अनुमति नहीं थी कि बीजेपी अपने उस तरह के मुद्दे उठाकर उनकी सरकार को परेशान करे या किसी किस्म का दबाव है. इसीलिए कभी वो दबाव जो संघ के लोग शायद चाहते होंगे उस समय, वो अटल बिहारी वाजपेयी पे नहीं बच. मैं जल्दी से 5 सेकंड का पॉइंट आप लोगों से, बिल्कुल, क्योंकि अजय रिफॉर्म की बात कर रहे थे. फॉरेन पॉलिसी उनकी नेचुरल लेगेसी, वो पहले से इस चीज पर एक पर्सनल परसेप्शन, एक अपनी राय रखते थे. रिफॉर्म्स नहीं था और उनकी सोच बहुत शानदार थी. अलग अलग तरीकों से उन्होंने उसको स्पेस किया, लेकिन मेरे अपने दाए हिसाब से जो सफलता अटल बिहारी वाजपेयी को मिलनी चाहिए थी आर्थिक एजेंडे पे, वो नहीं मिल पाई. अंततः जब उन वो 2004 का चुनाव लड़े और इस स्लोगन पर लड़े इंडिया शाइनी, वो उनके लिए काम नहीं किया. हालांकि उन्होंने मजाक में बाद में पत्रकारों से भी कहा कि तो कांग्रेसियों को भी नहीं पता था क्या होने वाला है. लेकिन रिफॉर्म्स पे, क्योंकि टेलीकॉम पे मेरी उनसे काफी बात हुई, उस समय खुल रहा था बाजार, हम न्यो लिबरल इकोनॉमिक्स में 91 के बाद आ चुके थे, तो वो सब चीजें समझते थे. लेकिन मुझे ऐसा लगा कि आर्थिक एजेंडे पर चूंकि उनका प्लान बहुत तंदुरुस्त था, और सड़कों को, नदियों को जोड़ना, सड़कों की आप बात करते हैं, नदियों को कभी मत भूलिएगा, लेकिन वो जिस हिसाब से हो सकता था वो उनके लिए नहीं हो पाया. ये मैं हमेशा मानता हूं, वरना शायद इंडिया शाइनिंग जैसा स्लोगन उनके लिए
कामयाब होना चाहिए था. एब्सोल्युटली. वेरी ग्राफिकली यू मेंशनड अबाउट the finesse with which he unfolded the economic policies. Rahul Mahajan हमारे साथ अभी बने हुए हैं. Rahul, अभी मैं अभिज्ञान से पूछ रही थी किस तरह से भारतीय जनसंघ से बीजेपी का जो पूरा एडिफिस है वो खड़ा हुआ और आज एक बीजेपी डोमिनेंट फोर्स है और जैसे लोग बीजेपी को एक पॉलिटिकल अनटचेबल की तरह मानते थे तो ये काम वाजपेयी जी ने भी किया कि कैसे बीजेपी को एक एक्सेप्टेबल फोर्स माना जाए. लेकिन किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की सक्सेस स्टोरी अगर आप देखें, चाहे वो नेहरूवियन ईरा की हो, उस समय हम नेहरू और पटेल को साथ में देखते थे, जिस समय वाजपेयी जी का ईरा था तो उस समय वाजपेयी और आडवाणी जी को साथ देखा गया था, अभी हम नरेंद्र मोदी और अमित शाह जी को देखते हैं, तो खासकर उस समय की अगर हम बात करें तो वाजपेयी जी और जो एल के आडवाणी की जो केमिस्ट्री थी उसके बारे में अगर कुछ आप एपिसोड्स हमारे साथ डिस्कस कर सकें और किस तरह की केमिस्ट्री थी, फिर बाद में कुछ उनके बीच में मतभेद हुए, मनभेद नहीं हुए जैसा लोग कहते हैं, लेकिन फिर भी वो पूरा एक नैरेटिव बना कि कैसे विकास पुरुष और लौह पुरुष का एक नैरेटिव बना, तो आप उसके बारे में क्या बोलेंगे? इससे पहले मैं एक बार जरूर कहूंगा कि अभिज्ञान ने बात की जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की. देखिए, उस दौरान मैं तब भी मानता हूं कि जिस तरह से डिसइन्वेस्टमेंट को लेकर फैसले किए गए और जिस तरह से, अगर मैं ये भी कहूं कि शायद वो तब सरकार ऐसी थी जो डेवलपमेंट को एजेंडा बना के, कोई ऐसी पहली सरकार थी जिसने डेवलपमेंट को एजेंडा बनाकर चुनाव लड़ने की जरूरत की थी. और पहली बार ये कहा गया था कि हम जो है वो डेवलप है, जो विकास है उस पर चुनाव लड़ना चाहते हैं, और उसी का आगे जाकर जो नाम जो इंडिया शाइनिंग हुआ, जो शायद काम नहीं कर पाया, और वो उसका भी कारण उस वाजपेयी जी ने दिया था. उन्होंने प्रमोद महाजन को उस मीटिंग में ये कहा था कि प्रमोद जी, इंडिया शाइनिंग तो ठीक है लेकिन लोगों से कनेक्ट जो है वो पार्टी का शायद नहीं रहा, जिसके कारण ये जो है परिणाम. लेकिन आपने जो बड़ी बात कही वो थी अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी के बीच के संबंध. मैं ये जानता हूँ क्योंकि मैं दोनों ही परिवारों को जानता हूँ. मैं ये साफ कह सकता हूँ कि बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी जैसे संबंध बहुत रेयर होते हैं, शायद ना पहले देखे गए हैं ना अब देखे जा सकते हैं. वो इसलिए क्योंकि उनके बीच एक बड़ी अंडरस्टैंडिंग थी. एक तो ये था कि लाल कृष्ण आडवाणी संगठन को के आदमी थे और संगठन को चलाने में उनकी बहुत बड़ी भूमिका थी. वहीं पर जो वाजपेयी हैं वो मास लीडर थे, उनके साथ लोगों का कनेक्ट, लोग उनके पास आते थे, उनको सुनने आते थे, उन पर विश्वास करते थे. तो ये अगर ये कहा जा सके, ये दो चीजें बटी हुई थी और एक बड़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग दोनों के बीच में थी कि एक बार अगर कोई नेता, दोनों में से एक नेता कोई फैसला कर लेता था तो दूसरा नेता उसे काटा नहीं करता था या उससे अलग फैसला नहीं किया करता. बिल्कुल. और यही अंडरस्टैंडिंग थी जिसको लेकर दोनों के संबंध इतने अच्छे रहे और इतने आगे तक गए. और कभी भी वो ये जो डिफरेंसेस जिनकी आप बात कर रहे थे, बोथ वाजपेयी एंड आडवाणी इंश्योर्ड दैट दीज डिफरेंसेस नेवर केम आउट इन ओपन बाय व्हिच यू नो देयर वाज नेगेटिव प्रेस अगेंस्ट द गवर्नमेंट. अभिज्ञान, कुड यू एलैबोरेट ऑन दैट? You know, I'm just listening to Rahul attentively and I totally agree. It was a very solid relationship between Advani and Vajpayee always. Enough effort was made in the power and gossip circuits of Delhi and various darbars operating in Luton's Delhi, which tried to suggest that there were conflict between Vajpayee and Advani. But really, it was a very complementary relationship between each other. And to the extent that one very senior person, and Rahul will understand because I'm not going to name him, used to jokingly said that anybody who's tried to get between Vajpayee and Advani and complain about X to the other has got finished in BJP politics. And there are enough examples of that. So they had tremendous understanding. There's no doubt about that. Obviously, Advani himself has admitted, he said this to me earlier also, so there were and serious difference of opinion they had. Now, there are books written on the present Prime Minister himself, if you refer to Jaswant Singh's book. So there were differences, but they were the two old men of BJP politics. They knew it at the back of their hand. Absolutely. Advani was the nuts and bolts man. As Rahul rightly said, he was the organization man who built BJP. Never ever take away the contribution of Lal Krishna Advani from building BJP. And
Vajpayee was this romantic, attractive man who people loved, just came and thronged to listen to him. So it was just such an ideal combination for the two of them to understand and take it forward. Also, when there were serious differences of opinion, trust me, it only came out in the form of gossip. Till date, I don't think there is anything ever written. And of course, it was written. It should be written to categorically substantiate it. So that's very clear. Believe me, we've been discussing about the Vajpayee phenomena for the last 24 hours. And I still am at a loss of words, and I still feel that there is so much to know about Atal Bihari Vajpayee. Akhilesh, aap se janna chahenge, jo BJP ka jo rishta RSS se hai, wo ek umbilical cord jaisa hai, ki wo uski BJP ki umbilical cord hai. Lekin jo bhi prime ministers hain, chahe hum Narendra Modi ki baat karein ya Atal Bihari Vajpayee ki baat karein, kahin na kahin ek Lakshman Rekha banane ki ek zarurat aati hai. Atal Bihari Vajpayee ne bhi kiya. और अभी बहुत ज़्यादा नहीं पता है कि नरेंद्र मोदी उसको कैसे हैंडल कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि अभी पिछले चार साल की सरकार में बहुत ज़्यादा खबरें नहीं आई हैं, लेकिन वाजपेयी जी ने कैसे इस चीज़ को हैंडल किया? क्योंकि कहीं ना कहीं पे आरएसएस के बहुत ऑपोजिशन आते थे कि नहीं, आप इस इकोनॉमिक पॉलिसी को आगे नहीं बढ़ा सकते, आप ये चीज़ नहीं कर सकते, आप वो चीज़ नहीं कर सकते, लेकिन वाजपेयी द सेम टाइम इंश्योर्ड दैट सारे अलाइज उनके साथ हों और एट द सेम टाइम वो आरएसएस को नाराज़ भी ना करें. नहीं देखिए जी, इसकी शुरुआत तो हमें मुझे लगता है जसवंत सिंह वाले एपिसोड से करनी चाहिए कि जब जसवंत सिंह चुनाव हारे थे उसके बाद जो राष्ट्रपति भवन सूची गई थी कि किसको मंत्री बनाया जाना चाहिए किसको नहीं बनाया जाना चाहिए, उसमें एन वक्त पर जसवंत सिंह का नाम काट दिया गया था. मालूम पड़ा तब ये कहा गया था कि शायद आरएसएस से कहने पर ऐसा हुआ, लेकिन जो अटल जी के करीबी लोग हैं वो कहते कि नहीं, अटल जी ने खुद ही मना किया था. वो प्रमोद जी को भी उन्होंने मना किया था कि वो जो लोग चुनाव हार चुके हैं उनको मंत्री नहीं बनाना चाहते. लेकिन ये तो उस रिश्ते की एक शुरुआत हुई थी. लेकिन मैं ये मानूंगा कि अटल जी को इसलिए ज़्यादा बैलेंसिंग कहें या कहें कि सबको साथ लेकर चलने वाला नेता इसलिए कहा जाता है कि 24 पार्टियों को तो साथ चलाते ही चलाते थे, इतना बड़ा संघ परिवार था उसको भी उनको साधना होता था. अजय जी जो भी कह रहे थे, स्वदेशी जागरण मंच का नाम ले रहे थे, भारतीय मजदूर संघ का नाम ले रहे थे, उन दिनों प्रमोद महाजन से हमारी बातचीत होती थी तो हम उनसे कहते थे कि देखिए आपने ये नीतिगत निर्णय किया है, सरकार ने ये नीतिगत निर्णय किया, इस पर ये नाराज़ है, वो नाराज़ है, वो सड़कों पर हैं. तो वो पूछते थे कि अखिलेश आप ये बताइए कि इससे पहले जब हम लोग विपक्ष में थे तब आखिरी बार आप इनके धरने प्रदर्शन कवर करने के लिए कब गए थे, क्योंकि हम सरकार में हैं इसलिए आप इनको इतना महत्व दे रहे हैं. लेकिन ये बात सही है कि कुछ नीतियां सरकार की ऐसी थी, जैसे कि विनिवेश मंत्रालय बनाना, अरुण शौरी की अध्यक्षता में मंत्री बनाया गया था उनको, जिस तरह से इन्वेस्टमेंट किया गया, विनिवेश किया गया, उसको लेकर के संघ खुश नहीं था, संघ के कम से कम आनुषंगिक संगठन खुश नहीं थे. कई ऐसे फैसले हुए जैसे कि मैंने पाकिस्तान वाला जिक्र किया लाहौर का, उससे भी मुझे लगता कि असहजता रही होगी ज़रूर. और कई ऐसे मुद्दे आए जिसमें कि एक मुद्दा उनका जो पीएमओ था वो जिस तरह से काम करता था और उनके जो दामाद हैं, दत्तक दामाद जो हैं, उनकी कार्यशैली को लेकर, उनके दखल को लेकर जो आरोप लगाए जाते थे, उसके बाद जब वाजपेयी सत्ता से हटे तो हमने देखा कि तत्कालीन जो संघ प्रमुख थे सुदर्शन जी, उन्होंने इसको लेकर के सार्वजनिक रूप से टिप्पणी भी की थी. लेकिन एक फ़र्क जो मैं देखता हूँ तब में और अब में, मुझे लगता है कि तब अब संघ को भी समझ में आया कि कई सारी चीज़ें ऐसी हैं जो सरकार को छोड़ देनी चाहिए. संघ का और बीजेपी का एक रिश्ता इस तरह का है कि आप मानकर के चलिए कि बीजेपी जो संघ की एक तरह से कहें कि राजनीतिक शाखा है, लेकिन यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह है कि अब जो कम्युनिकेशन है वो इतना ज़्यादा मजबूत है कि लगातार बातचीत होती रहती है, हर फैसलों में चर्चा होती है और संघ ये कहता है कि कहीं कोई मिसअंडरस्टैंडिंग का स्कोप नहीं, कहीं कोई स्कोप होता नहीं है. और ये कहा जाता है कि जो भी फैसले होते हैं सब मिल बैठ करके होते हैं. Absolutely. तो ये बहुत बड़ा फर्क आया है तब के, तब में और अब में. हमने सारे वाजपेयी जी के काफी पहलुओं पर डिस्कस किया है. अजय जी आपके पास आएंगे कि वाजपेयी एक कवि, बहुत हम लोगों ने पिछले कई सालों से लोग जानते भी हैं कि वाजपेयी एक कवि के रूप में जाने जाते थे, लेकिन अगर आज आपसे मैं पूछूं उनकी कौन सी कविता आपको जहन में आती है, अगर मैं आपसे कहूं कि अगर वाजपेयी की लेगेसी एज अ पोएट को याद करने के लिए, तो कोई ऐसी कविता है जिसकी लाइंस आप दोहराना चाहेंगे? नहीं, मैं चुकी मैं पोएट नहीं हूँ, मैं लिखता हूँ, तो इसलिए पोएम से मेरा बहुत ज्यादा तारुफ नहीं है जी. लेकिन कुछ कुछ उनकी जो कविताएं हैं वो सुनी हैं. पर अभी आप अटल और आडवाणी जी के, अटल जी के बारे में और आडवाणी जी के लिए जब आप कह रही थी, तो यहाँ अखिलेश भी हैं, अभिज्ञान और राहुल सब लोग हैं,
एक वाक्य शायद इन लोग को याद हो जिसमें कि अटल जी आडवाणी जी के यहाँ 2001 में खाना खाने गए थे और वो डिफरेंसेस जब इन दोनों के बीच में अखबार में काफी आने लगे तो वो अचानक उन्होंने फोन किया और अगले दिन के लिए फिक्स किया कि मैं आपके यहाँ आ रहा हूँ और वहां पे वो खाने पे काफी देर रहे। मैं ये वाक्य इसलिए आपको बता रहा हूं कि डिफरेंसेस को कैसे रिजोल्व किया जाए और किस तरह से घरेलू एटमॉस्फेयर में रिजोल्व किया जाए, ये एक उनका एग्जाम्पल था और वो हमें बड़ा इंटरेस्टिंग लगा था अपने वक्त में। इनफैक्ट ये एक बहुत बड़ा लर्निंग लेसन है। अजय बिल्कुल सही कह रहे, मुझे भी बहुत अच्छे से याद है क्योंकि आडवाणी जी भी वो खुद एक इंटेलेक्चुअल है। आप समझिए, तो एक तरफ अटल जी जिनका अपना एक व्यक्तित्व है वो, तो आडवाणी जी भी बहुत ज्यादा जानकारी, मतलब अगर आप उनसे किसी भी किस्म की चर्चा करना चाहें और एक बौद्धिक स्तर पर, तो आडवाणी जी वॉज ब्रिलियंट, ही वॉज एब्सोल्युटली ब्रिलियंट। तो वो सही कह रहे हैं अजय कि देव इट्स वॉज ऑल्सो मीटिंग ऑफ टू ग्रेट माइंड्स, वेदर दे टोटली अग्रीड ऑन द आइडियाज और नॉट, सो दैट वॉज ऑल्सो वेरी important. Absolutely. Meeting of two great minds. But today we are talking about a man of heart. Or Rahul Mahajan se ek chalte chalte ek quick comment Rahul aap se lenge ki ek jo human face jo pura Vajpayee ji ka dekha gaya hai aur bahut log kehte hai ki aaj ki jo political fraternity hai usme ye human face nazar nahi aata, bhale aap usko samay ka compulsion bole ya jaise bhi kahe, lekin us legacy ko aap kaise yaad karenge? Bahut sankshep mein, samay hamare paas bahut kam hai. Dekhiye, Vajpayee ek aise vyakti the jo ki माफ करना जानते थे और ये बहुत बड़ा ट्रीट है किसी भी व्यक्ति में, किसी भी लीडर में। और जहां जितने भी आपके इस वक्त मेहमान है वो सब जानते हैं कि कल्याण सिंह को माफ करना वाजपेयी की एक बहुत बड़ी जो है वो माना जाता है कि उन्होंने बहुत बड़ा दिल रखा था जब उन्होंने कल्याण सिंह को माफ किया था। तो राजनीति इस तरह की जो वाकया होते हैं वो कहीं ना कहीं जो है वो हमेशा याद किए जाते हैं। So large-heartedness and the trait of forgiving even your political foes and your people in the political fraternity, that's a very big trait of Atal Bihari Vajpayee. But before we wind up the show, I'll again quote one of his poems, which I would just like to read out. That is, noon is dark, devoid of light, shadow of defeats, the sun shining bright. Put together the spirit's stubbed wick alight, come ignite the lamp again to light. वो हिंदी में लाइन है कि ये दिए हम जलाते रहे। So the poetic mood set by the former Prime Minister ring on as he's clearly missed and fondly remembered by fellow politicians, family and the citizens of India. We at Rajya Sabha TV salute this man of heart, Atal Bihari Vajpayee. I thank all my guests, Abhigyan Prakash, Akhilesh, Rahul Mahajan and Ajay Singh for shedding light. And I once again repeat, you are a lucky quadruplet, if I could say, through you, we have come to know what Vajpayee phenomena is all about. Goodbye and thanks for watching.